एक छोटे से गांव में जिक्को नाम का एक लड़का रहता था। वह अपने माता पिता के साथ गांव के किनारे एक छोटे से घर में रहता था। जिक्को सबसे तेज या सबसे ताकतवर नहीं था, लेकिन उसकी बुद्धि तेज थी। वह मेहनत से बचने के लिए हमेशा कोई आसान तरीका खोजता था। उसके पिता एक किसान थे और हर दिन जिक्को उनकी खेतों में मदद करता था। उसका काम कुएं से पानी भरकर फसलों तक ले जाना था, लेकिन यह काम उसे बहुत थका देता था। इसलिए उसने बांस की पाइपों का एक सिस्टम बनाया, जिससे पानी सीधे खेतों तक पहुंचने लगा। इससे उसका समय और मेहनत दोनों बच गए। उसके पिता यह देखकर चकित थे, लेकिन खुश भी थे कि जिक्को ने अपने तरीके से काम पूरा कर लिया। एक साल गांव में भयंकर सूखा पड़ा और फसलें सूखने लगीं। इसी दौरान जिक्को के पिता बीमार पड़ गए, जिससे खेत को बचाने की जिम्मेदारी सम पर आ गई। उसने ज्यादा पानी भरकर लाने की कोशिश की, लेकिन वह काफी नहीं था। एक शाम जिक्को एक पेड़ के नीचे बैठा था। तभी उसने देखा कि कुछ पक्षी जमीन में गड्ढे खोदकर पानी खोज रहे थे। ये देखकर उसे एक आइडिया आया। अगले दिन से उसने खेत में खुदाई शुरू कर दी। गांव वाले उस पर हंसने लगे और बोले, पानी जमीन के अंदर से नहीं निकलेगा। लेकिन जिक्को ने खुदाई जारी रखी। कई दिनों की मेहनत के बाद आखिरकार उसने एक छोटे से भूमिगत झरने को खोज निकाला। पानी बहने लगा और खेत बच गया। गांव वाले और उसके पिता यह देखकर हैरान रह गए। उन्होंने महसूस किया कि जिक्को की चतुराई ने पूरे गांव को संकट से बचा लिया था। कुछ समय बाद राजा ने एक प्रतियोगिता की घोषणा की। जो भी अपनी बुद्धिमानी से कोई बड़ा समस्या हल करेगा, उसे इनाम दिया जाएगा। कई मजबूत और कुशल लोग प्रतियोगिता में भाग लेने आए। जब जिक्को वहां पहुंचा तो उसने देखा कि एक बड़ा पत्थर बाजार जाने वाले रास्ते को रोक रहा था। प्रतियोगिता का नियम था कि जो भी इस पत्थर को हटाएगा वह विजेता होगा। कुछ लोगों ने उसे धक्का देने की कोशिश की तो कुछ ने रस्सी से खींचने की, लेकिन कोई भी सफल नहीं हुआ। जिक्को ने कुछ देर सोचा और फिर पत्थर के चारों ओर खुदाई शुरू कर दी। उसने मिट्टी को धीरे धीरे हटाकर एक ढलान बनाई और फिर कुछ लकड़ियों का उपयोग कर पत्थर को आसानी से हटा दिया। भीड़ यह देखकर दंग रह गई। राजा बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने जिक्को को एक थैली सोने के सिक्कों से पुरस्कृत किया। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सफलता केवल ताकत से